Discuss how to check the collinear point. Okay, so as you know that the definition of the collinear point. First of all, I am going to discuss what is the collinear points. Okay, if three or more than three points, if three or more than three points lies in a line is known as collinear points. Okay, in order to check the collinear points regarding the coordinate geometry, you will have to find the distance. Suppose if we want to prove point A, B, C are collinear or not, then you will have to find the distance of AB, means AB, distance of AB plus distance of BC is always equals to distance of AC. If this condition will be fulfilled, then we will call the three points are collinear. Okay. अगर ये हम लोग नहीं अगर ऐसा होगा तो उसको हम लोग नॉन कॉलिनियर पॉइंट्स कहेंगे. ये चीज़ आप समझेंगे, ठीक है. अगर कॉलिनियर पॉइंट्स में अगर आपका दोनों को ऐड करें, ए बी प्लस बी सी, अगर ये तीसरे का जो मतलब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस को लेके यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस अगर इक्वल हो जाए तो समझेंगे वो कॉलिनियर पॉइंट्स है. एक क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं यहाँ पे. एक पॉइंट सबसे पहले हम लोग देखते हैं इसको. सपोज दिस इज द ए, दिस इज बी एंड दिस इज द सी. A means 1, 1 and B is minus 2, 7 and C is 3, -3. So first of all, I am going to find the distance of AB. Okay. So as you know that the definition of formula of distance, for distance formula is what? Distance formula means we can write here what the difference between ABC square minus difference between ordinate square. Okay, so suppose if you want to find the distance of AB, so we can write here what x1 minus x2. So we can write here, or you can write x2 minus x1, both are same. So x1 minus x2, this is the x1, so we can write here x1 and y1, and this is the x2 and y2. So we can write here what is the value of x1, means we can write here what 1 minus minus plus 2 ka whole square plus 1 minus 7 ka whole square. We can write here 1 plus 2, 3, 3 ka square nahi. 1 minus 7 means 6, 6 ka square 36, and 36 plus 9. We can write here what 45, and 45 means what 5, 3 3 is 9, root 5. Okay, so this is the units. Next, distance of BC. If you want to find the distance of BC, so it will become what? It will become x1 y1, and this is the x2 y2. Okay, so you can find it. X1 is what? -2, -3 ka whole square, plus what? 7 minus minus plus ka whole square. So we can find here 2 minus 3 minus 5 ka square 25, and 7 3 10, 10 means 100, and after that we can write here 125 means 5 units. Okay, so after that finally we will have to find the distance of AC. Okay, so distance of AC, so we can write here this is the x1 y1 and this is the x2 y2. So we can use the distance formula, 1 minus 3 ka whole square plus what 1 minus minus what 1 minus minus 3. So 1 minus minus 3, so this is the square. So we can write here what 1 minus 3 means, we can write here what 1 minus 3 means minus 2. So minus 2 means what? Minus 2 means 4, and 3, 4 means 3, 1, 4, 4 ka square means 16, 16, 4, 20 means we can write here 20 means 2 root 5.
प्रॉपर क्लियर, आपको यहाँ पे फिगर को प्रॉपरली बनाना पड़ेगा. मीन्स वी कैन राइट हियर वेयर इज द ए, सपोज वेयर इज द पोजिशन ऑफ ए एंड वेयर इज द पोजिशन ऑफ बी, वेयर इज द पोजिशन ऑफ सी. अगर आप इसको देखेंगे एक्चुअल फिगर, इसको समझेंगे पर ये कैसे बनेगा, हम लोग को ये पता नहीं कि कौन सा इसमें आएगा आपका. ये तो आपको पता होगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाएगा. मान लेते हैं ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर दिया हुआ है, यहाँ पे ले लेते हैं, ये हम लोग वन लेते हैं, ठीक है वन, ये हम लोग इधर आएगा फर्स्ट क्वाड्रेंट. सेकंड क्वाड्रेंट का पार्ट हम लोग का ये आएगा इधर, इधर जो होगा आपका सेकंड क्वाड्रेंट में, तो इधर वाला पार्ट आएगा आपका, ये आपका बी आएगा. ये कितना होगा आपका 2-2 and 7 एंड आफ्टर दैट सी किधर आएगा आपका, इस साइड होगा, ठीक है. ये थर्ड क्वाड्रेंट में जाएगा आपका, तो ये आपका C3-3. वो आप अभी यहाँ से क्या कर सकते हैं, आप डिस्टेंस फॉर्मूला लगाएंगे, ए बी का डिस्टेंस यहाँ पे फाइंड कर लेंगे आप, ठीक है. ए बी का डिस्टेंस जो होगा आपका, जैसे भी आपको बताए हुए हैं, 1-7 होगा, 1-2 है आपका, फिर डिस्टेंस ऑफ ए बी हो गया, डिस्टेंस ऑफ बी सी निकालेंगे, तो बी सी के लिए आपको क्या होगा, 3-2-3 होगा और -7 और +3 हो जाएगा. तो ये आपको सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको ये जो फिगर को आपको प्रॉपरली आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है. आप इसको आप ये वैल्यू निकाल लें आपके, यहाँ पे क्या होगा, ए बी प्लस क्या है आपका ए सी इक्वल टू क्या होना चाहिए आपको, बी सी हो, ए बी बी सी होना चाहिए आपका. तो यहाँ पे देख लें आप ए बी का वैल्यू कितना दिया हुआ, ए बी इक्वल्स टू वट 3√5, ओके, ए बी 3√5 एंड बी सी इक्वल टू वट, ए सी इक्वल टू वट 2√5 एंड आफ्टर दैट 5√5. सो इट इज सेटिस्फाइड, 3√5 प्लस 2√5 मीन्स 5√5 मीन्स ट्रू, मीन्स वी कैन से बी ए सी आर इन कॉलिनियर. ये आपका पॉइंट कैसा है, कॉलिनियर. आपको यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि आपको ये ड्रॉ करना पड़ेगा प्रॉपर फिगर. अगर प्रॉपर फिगर नहीं ड्रॉ करेंगे तो आपको आप हो सकता है कॉलिनियर चेक नहीं कर पाएंगे, जैसा भी हम किए हुए थे यहाँ पे. क्वालिटी चेक करने के लिए आपको वो सच वो फिगर को कहाँ पर आपका वो कार्टेशियन प्लेन में जाएगा उसको आपको देखना पड़ेगा, तभी आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि जैसे आपको बी ए सी, जैसे अभी हम आपको इसको हम डिस्कस कर देते हैं, अगर ए बी सी लेते शुरू से, तो अगर ये इसको हम ए मान लेते, बी ले लेते, सी लेते, तो हम लोग प्रॉब्लम हो जाता, ठीक है. यहाँ पे इस चीज़ को आप समझ लें, जैसे कि इसको क्या कैसे आपको करना है. सपोज यहाँ से जो है, जैसे आप देखेंगे यहाँ पे कोऑर्डिनेट में इसको बना लेंगे कौन सा ही होगा, 1-1 क्या होगा मान लेते हैं यहाँ पे, ये 1 है, ये 1 है, यहाँ पे क्या होगा 1-1 होगा, ये आपका 1-1 हो गया. नेक्स्ट हम लोग के पास क्या, -2-7, तो -2 यहाँ है और 7 यहाँ पे है, तो यहाँ पे हो जाएगा क्या, -2 और 7 हो जाएगा. और अगला क्या है, 3-3, तो 3 इधर होगा, -3 इधर होगा, ठीक है. तो ये क्या आ जाएगा आपका, 3-3. तो आप यहाँ देख लें, यहाँ पे जो वैल्यू आपका होगा -2, 7, 1, 1 हो गया, ये आपका 1. तो यहाँ पे हम लोग इसी तरह करके ट्रीट करेंगे, ठीक है, ये हम लोग ट्रीट करेंगे. तो यहाँ पे आपको एक चीज़ हमेशा याद रखेंगे कि यहाँ का एक्चुअल फिगर बनाना बहुत ज़रूरी है. अक्सर एक्चुअल फिगर नहीं बनाएंगे आप तो फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगा. यहाँ पे इसको आप कुछ भी मान लें, ए बी सी कुछ भी मान लें, इसको ए मान लिए हैं, बी माने हैं इसको, इसको मान लिए, सी माने हैं. फिगर एक्चुअल होना चाहिए आपको, ठीक है. फिगर एक्चुअल नहीं होगा तो फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगा. यहाँ से डिस्टेंस हुआ ए बी और ए सी इक्वल टू क्या हो, क्या हो गया बी सी. क्वेश्चन इसमें हमको डिस्कस कर देते हैं, इसमें कुछ आपको कॉलिनियरिटी चेक करना आपका, यहाँ पे क्या होगा 1-1 होगा. दूसरा आप चेक करेंगे इसका 5-2, 9-5, ठीक है, 5-2 और 9-5, ये पहला क्वेश्चन है इसमें. नंबर दूसरा क्वेश्चन है इसमें 6-9, 0-1, 6-9 और ये क्या आपका 0-1 और ये क्या है 3-0-1 और -6-7. ये इसमें क्वालिटी आपको चेक करना है. नंबर तीसरा जो है वो क्या है -1-1 और नेक्स्ट जो है वो क्या होगा -1-1 और ये क्या होगा 2-3 और क्या होगा 8-11, ठीक है ये. और चौथा जो है आपको चौथा जो करेंगे कैसे क्या है आपका -2-5 और 0-1 और ये क्या आपका 2-3. इसकी क्वालिटी चेक करने के लिए एक और आपको ऑप्शन है, आप उससे भी क्वालिटी चेक कर सकते हैं. सपोज आपके पास जो पॉइंट दिया हुआ आपका वो लिख लेते हैं पहले, x1 y1 है, फिर b इक्वल टू दिया हुआ आपका x2 y2 है और c इक्वल टू क्या है x3 y3 है, ठीक है. ये अगर दिया हुआ है तो क्वालिटी चेक करने के लिए आपको यहाँ पे करना पड़ेगा आपका, ये एब्सोल्यूट वैल्यू भी यूज कर सकते हैं आप, ठीक है. इससे भी आपको क्वालिटी चेक कर सकते हैं आप, ठीक है. यहाँ से भी आपको क्वालिटी चेक कर सकते हैं. अगर इसका वैल्यू आपका 0 हो जाता है तो आप इसको आप क्या कहेंगे कि वो कॉलिनियर होगा, ठीक है. अदर अगर x1 ये आपका क्या होगा, ये x1 y1, ये होगा x2 y2, ये क्या होगा x3 और y3. यहाँ पे इसका वैल्यू पुट करेंगे, x1 y1 कितना होगा 1-1-1, x2 y2 कितना होगा -2-7-1 और अगला क्या होगा 3-3 और 1. इस एब्सोल्यूट वैल्यू का वैल्यू कैसे निकालेंगे, इसको डिटरमिनेंट कहा जाता है. कैसे निकालेंगे देखिए, यहाँ पर 1 लेंगे
और जिस रो और कॉलम में है उसको आप इसको छोड़ देंगे आप, ये आपका क्या बचेगा, ये बचेगा, मतलब जिस रो और कॉलम में उसको नहीं लेना है। ये आपका क्या होगा, 7 - 3 = 1 और 1, फिर आपका बीच में माइनस होगा, यहाँ पे प्लस होता है, यहाँ पे माइनस होता है, फिर प्लस होता है, फिर 1 होगा। 1 के लिए हम लोग क्या करेंगे, ये और ये रो और कॉलम को हटा लेंगे, यहाँ पे बच जाएगा आपका कितना, -2, 3, और ये क्या आ जाएगा आपका 1, 1, फिर प्लस लेंगे यहाँ पे, फिर हम लोग का लास्ट में 1 होगा। ये और ये आपका ये इस रो, ये वाला एलिमेंट इस रो और कॉलम में उसको नहीं लेंगे, -2, 3, और ये क्या होगा, -2, 3 और 7 - 3, ठीक है, -7 - 3। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं हम लोग, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, देखिए यहाँ पे इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आप यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये तो आपका 1 होगा, और ये क्या होगा, 7 - 1 = 7, और बीच में माइनस होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई आता है आपको, इधर से मल्टीप्लाई करते इधर बीच में माइनस होता है, -, क्या होगा, प्लस, -2, ये होगा आपका, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे क्या होगा, -2, और सॉरी यहाँ पे -1 है, -2 और -3 यहाँ पे, क्योंकि जब इसको मल्टीप्लाई करें माइनस आ जाता है इसमें, फिर आपको लास्ट में +1 है, और यहाँ पे क्या होगा, 2 - 2 - 3 -6 हो जाएगा, और ये आ जाएगा 21। तो कैलकुलेशन कर लिया आप, ये आएगा 10, और ये आपका 3 - 5, 1 क्या होगा आपका 3 - 5 + 5, और ये आपका कितना हो जाएगा, -15। तो आप देखें यहाँ पे 0 हो गया, तो आप 0 लिखने होने पे क्या इम्प्लाइज करेगा, ये ए बी सी क्या है आपका, कॉलिनियर, ए बी सी आर कॉलिनियर, ठीक, ये चीज़ से आप इसको बना लेंगे, ठीक है। तो ये तो यहाँ पे देख लिया पॉइंट क्या दिया हुआ है, तो पॉइंट वाला क्या, ए इक्वल टू क्या है, K2, ये कितना है आपका -3 और -4, और सी कितना है, सी है कितना, 7 - -5, तो ये होगा x1 y1, ये x2 y2, और ये x3 y3। आपको पता होगा जब कॉलिनियर होता है, कॉलिनियर का ये कंडीशन होता है, ये जो एब्सोल्यूट वैल्यू का वैल्यू, जो डिटरमिनेंट का जो वैल्यू होगा आपका, ये वैल्यू कितना होना चाहिए, 1 होना चाहिए, सॉरी 0 होना चाहिए, अगर इसका 0 हो गया तो हम लोगों को कॉलिनियर होगा। तो आप देख लें यहाँ पे क्या आ जाएगा इसका वैल्यू, x1 y1, x1 का वैल्यू कितना आपका k, अगला है 2, फिर 1, अगला है आपका -3, फिर क्या है -4, अगला है 1, और अगला है 7, -7 - -5, और ये 1, ये इक्वल टू क्या दिया हुआ, 0 दिया हुआ। आप इसको पहले लेंगे, k लेंगे, तो ये रो और ये कॉलम आपका एलिमिनेट हो जाएगा, तो ये आपका बचेगा, बीच में माइनस होता है, फिर आपको क्या कर लेना पड़ेगा, ये रो और ये कॉलम आपका एलिमिनेट होगा, -3, 7, 1, 1 होगा, फिर प्लस लास्ट में क्या होगा, 1 होगा, ये और रो और ये कॉलम आपका एलिमिनेट होगा, -3, 7, -4, -5 होगा। मल्टीप्लाई करें, ये किसका इक्वेट होगा आपका, 0 का, ठीक है, ये आपका k, ये आपका कितना होगा, 4 - -4, और ये आपका होगा +5, -2 - -3 होगा, और ये क्या होगा आपका, -7, और ये होगा आपका +1, ये आपका होगा 50, और माइनस क्या होगा, -(-)+28 = 0 होगा। अब यहाँ से कैलकुलेट कर लें, ये आपको कैलकुलेट होकर कितना होगा आपका, k बचेगा 7 और 3 = 10, ये आपका 20 हो जाएगा, और ये आपका 15 और 28 को आप ऐड करेंगे तो 5 - 3 = 15, ये आपका निकलेगा कितना, ये वैल्यू आपका निकल जाएगा कितना, 15 - 8 = 5 = 13, ठीक है, 8 - 5 = 13, और ये आपका 2 - 3 = क्या होगा, 0। सो k इक्वल टू कितना निकलेगा, 1 मिनट, यहाँ पे हम लोग के पास ये 8 और 5 = 13 हो गए, 2 - 8 = 5 = 13, 2 - 1 = 4 हो गया, ठीक है, 43 यहाँ पे होगा कितना, 63 हो जाएगा आपका, तो ये आपका 63 इसका आंसर आ गया आपका। तो इस तरह करके इसको हम लोग आप बना लेंगे, आप k वाला वैल्यू निकालने के लिए आप इसी तरह करके इसको बनाएंगे, कुछ क्वेश्चन आपको इसमें बता दें, आप कुछ क्वेश्चन इसमें बनाएंगे इसी तरह करके, k का वैल्यू आपको पॉलीनोमियलिटी होने के लिए आपको k का वैल्यू विदाउट फाइंड द डिस्टेंस फॉर्मूला यूज नहीं करना आपको, ठीक है, ये आपको फाइंड करना है। जैसे आपका है -3 - 12, नेक्स्ट है 7 - 6 - x9, नंबर 2 -5 - 1 - 1p, और अगला है आपका 4 - 2, नेक्स्ट नंबर 3 -3 - 9 - 3 - 9, नेक्स्ट है -3 - 9 - 2y, अगला है 4 - 4 - 5, ठीक है, ये आपको है नंबर चौथा में क्या है, चौथा में आपका दिया हुआ है
8 will next है my 3 minus 2 next है k minus 5।